चाहिए, मिल्क पाउडर और आइसिंग शुगर चाहिए, और हमें ऑयल चाहिए, कोकोनट ऑयल। और अब ये आइसिंग शुगर हमारे पास 1 कप है, ये हम इसमें डाल देंगे। और फिर हमारे पास ये मिल्क पाउडर 1/2 कप है, और सेम अमाउंट हमारे पास टोटल पाउडर है, मगर हमारा तेल है इसलिए हम सिर्फ 1 चम्मच डालेंगे, दो चम्मच डालेंगे। और हम सब लोगों को मिक्स कर लेंगे, फर्स्ट मिक्स कर लेंगे। अपना कोकोनट ऑयल भी डाल देंगे, हमें थोड़े थोड़े करके डालना है। कोकोनट ऑयल हमने इतना डालना है कि ये बस इसमें मिक्स हो जाए अच्छा सा, थोड़ा सा हार्ड हो जाए, क्योंकि हमें अब इस हम वो स्टोव पे मेल्ट भी करना है। ये एक देगची में हमने पानी लिया है, पानी सादा पानी है, हमने इसको थोड़ा सा बॉईल किया। अब हम इसमें ये बाउल को अपने रख के इसको पकाना है। ये स्टीम के ऊपर इसको तकरीबन हमने 5 से 6 मिनट तक पकाना है। अभी ये चीनी भी अपना पानी छोड़ देगी, वो फिर हमने उसको गाढ़ा करना है, मेल्ट करना है। हमारे पास थोड़े से ड्राई फ्रूट है, हम इसको हमें टूटना है, मगर ये बड़े बड़े पीसेस में होने चाहिए। इसको तकरीबन हमने 5 से 6 मिनट तक पकाना होता है। अभी ये देखें, ये थोड़ा सा इसमें आपको कलर भी चेंज होता हुआ महसूस हो रहा होगा। ये सब चीज़ें साथ मिक्स होके इसको हमने बस इसी स्टीम के ऊपर ही इसको बस पकाते रहना है। हमें सिर्फ सिंपली ग्रीस करना है, इसलिए मेरे पास थोड़ा सा कोकोनट ऑयल रहता था, तो हम इसके अंदर फिंगर डालेंगे, और इस चीज़ें मेरे पास छोटे हैं, आप बड़े भी ले सकते हैं। सब लोगों तो ऐसे ग्रीस कर लें ताकि आसानी से तल जाए, क्योंकि जब फ्रीज होते हैं तभी दोबारा वो तलते ही है। पास एक टॉय बड़ा वाला है, तो हम इसमें अंदर हमारे पास बहुत बड़ा है, इसलिए टॉय सीटर लगा देते। इसमें अंदर दोनों में चॉकलेट फिल करेंगे। ऐसे हमें सारे में फिल कर देना है, पर हमें इसको फ्रीज करना है सिंपली, और आसान है बहुत। प्लेट रहती है नीचे, क्योंकि ये प्लास्टिक है, और ये वैसे तभी दोबारा फ्रीजर के वो जम भी जाता है। अब हम इसमें अंदर ये बड़े वाले में हम चॉकलेट डालेंगे पहले, और फिर बीच में ड्राई फ्रूट डालेंगे। बीच में ताते थोड़ा सा मज़ेदार हो जाए, तो हमने ड्राई फ्रूट डालते थे, पीसे थे, हम ऐसा डाल देंगे, और फिर हम ऊपर से दोबारा से, इसलिए हमने हाफ वे पहले बढ़ा था, ऐसे हम सारे डालेंगे। और ये तब ये हमारे सारे फिल हो जाएंगे इसमें अंदर, फिर हमें ओवरनाइट तक हमें फ्रीज करना है। ये हमारी चॉकलेट जम गई है, अब हम इसको सिर्फ इसमें डाल देंगे। ये प्लास्टिक मोल्ड के लिए हमें सिर्फ ये पीछे से ये पुश करना होता है। अब इस चॉकलेट से हम लोग जो है अपना शेक तैयार करेंगे, जिसके लिए ये 6 अदद बनानास थे, जिसको मैंने फ्रीज किया है ताकि ये अच्छे ठंडा बने, और इसमें बर्फ़ भी डाली है ताकि ये, तो हम इसमें अंदर ब्लेंडर में डाल देंगे। अब हम इसमें अंदर दूध अपना डाल देंगे, हम अपने ये चॉकलेट भी डाल देंगे,
इसको सिर्फ इजीली ब्लेंड कर देंगे। हमारी चॉकलेट और बनाना शेक तैयार है। बस मुझे लाइक करिए, सब्सक्राइब किए और कमेंट करिए अगर आपको अच्छे लगा हमें टेस्ट करेंगे। This is good.